आप जानते हैं खाने के बाद डकार आना एक स्वाभाविक क्रिया है, लेकिन अंतरिक्ष में अगर आपने डकार ले ली तो लेने के देने पड़ सकते हैं। दरअसल जब आप पृथ्वी पर डकार लेते हैं तो ग्रेविटी आपके द्वारा खाए गए भोजन से सॉलिड और लिक्विड पदार्थ को नीचे रखता है, इसलिए केवल गैस आपके मुंह से बाहर निकलती है। लेकिन अंतरिक्ष में जहां ग्रेविटी है ही नहीं, वहां गैस, लिक्विड और सॉलिड पदार्थों से अलग नहीं हो सकती है। इसलिए जैसे ही आप डकार लेते हैं आपको पूरे भोजन की उल्टी हो जाएगी।